एंता पीटा पिदमिंग ने तंके मन के राखुमो मागे करके रे मागे किछो तुम्हार मां को अच्छी न करे कार कर रहेगा। ए बाबू तू मेरा चाहे कर भी कुछ नहीं बिगड़ पड़ेगा क्योंकि मेरे पास अरे कुकुर यार इधर इधर देखो आज मेरे गैंग में जितने शामिल है सब उतने ही मरते हैं। जो गद्दार बात है मैं उसी को ही मार दूर क्या कहीं जाओ जुआ यार क्या ये सब दोगलापन है। मैं तेरा दोगलापन उतारता हूँ अब। भाई मुझे माफ ना हो जाए कृष्णचंद्र मुझे हो जाए हेल्पर फिलहाल हेल्पर सिटी फुकू फिलहाल ना कृष्णचंद्र वाले मोटा हो जाए 14-15 कुकुर चंद्र नहीं बोलबो चाकरी में बासी हार के मारा है।